ये BS3 गाड़ी है और इसमें भी टाइपेट का साउंड है। हीट होने के बाद साउंड आता है। तो अभी इसका भी ऑयल पंप हम लोग चेंज कर रहे हैं और ये ऑयल पंप डाल रहे हैं। तो इसका भी ऑयल पंप रिप्लेस हो रहा है सिर्फ और सिर्फ साउंड का। और साउंड कैसा है, जब गाड़ी हीट होता है तब साउंड आता है और बहुत गंदा वाला साउंड रहता है। जब ठंडा होता है तो कभी कभी ठीक रहता है, कभी कभी आवाज़ आता है। तो अभी हम लोग सबसे पहले इसको चेंज करेंगे और नया डालेंगे। तो अभी गाड़ी का पूरा सर्विस हो रहा है, सीपेज जितना भी है काम, इसमें बहुत सारा काम है। तो कंप्लीट करने के साथ साथ इसको भी रिप्लेस करेंगे।